guys, in last session we discuss about the dot product of two vectors. Now in this session we discuss about the cross product of two vectors. Okay, let's start the session. First one, if you consider the cross product of two vectors, then that is the A cross B. That is what? A cross B. The resultant vector is given as R is equal to A cross B. Also you written like this, mod R is equal to A into B into sine theta, its magnitude. If you have to finding out the magnitude of resultant, then it's A into B into sine theta. Resultant is this one. If you have to finding out the direction of resultant vector, then what are you doing? So direction of resultant vector is given by R unit vector. It's given by R unit vector. What is R unit vector? R unit vector means A cross B, means R. Actually, this R unit vector is what? Okay. So, R unit vector is a vector upon its magnitude. What is R unit vector? Vector upon its magnitude. What is vector? So, vector is A cross B, and what is its magnitude? Mod A cross B. So by this way you just finding out the direction. So direction find karne ke liye aapko unit vector find karna hai, aur magnitude find karne ke liye aapko kya karna hai? A dot B dot sin, means A into B into sin theta. Okay, so by this way you just getting this answer. But there is a one specific task we have to perform here, and that is a direction of resultant vector by the using of right hand thumb rule. If you want only direction, then use the right hand thumb rule. You remember this two symbols here. If this type of symbol means what? This is the representation of a direction which is perpendicular to the plane it is coming out. Okay, what is the symbol? The symbol represents direction. The symbol represents direction coming out from the plane and perpendicular to it. Okay, मतलब suppose आपके पास ये plane है, चलो चलो, और फिर suppose ये plane है, और plane में से बाहर तरफ मतलब outside like this, तो इसको इस symbol से direction दिखानी है. Okay, और second symbol कौन सा है? देखो ये second symbol है, means circle with dot, circle with cross. What is this meaning of this? Going into the plane and perpendicular to it. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टू सिम्बल्स है और जो हम यूज करने वाले हैं. ठीक है, तो फिर ये प्लेन है, तो इस सपोज ए जो डायरेक्शन दिखा, ठीक है, तो अगर ऐसे है तो गोइंग इन टू, अगर ऐसे है तो गोइंग आउट, मीन्स कमिंग आउट, सॉरी कमिंग आउट एंड गोइंग इन टू. अगर प्लेन में अंदर की तरफ डायरेक्शन है तो इसको सेकेंड सिम्बल से दिखाना है, सर्कल विथ क्रॉस. अगर प्लेन से बाहर की तरफ डायरेक्शन है तो उसको कैसे दिखाना है? सर्कल विथ डॉट. तो ये दोनों सिंबल है डायरेक्शन के. ठीक है, तो एक्चुअली वी हैव अ नंबर ऑफ डायरेक्शन, अपवर्ड, डाउनवर्ड, लेफ्ट हैंड साइड, राइट हैंड साइड, सो ऑन. सो इफ यू हैव अ वन प्लेन, यू हैव अ वन प्लेन, अगर आपको कोई प्लेन, आपकी बुक्स का कोई प्लेन लेना, तो प्लेन में से बाहर की तरफ कोई डायरेक्शन दिखा नहीं, तो आप ड्रॉ नहीं करते. चलो ये आपका पेज है और आपको यहाँ पे कुछ ड्रॉ करना, ड्रॉ नहीं कर सकते. अगर आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं ऐसे लाइन करके, यहाँ पे भी ड्रॉ कर सकते ऐसे लाइन करके, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ से यहाँ तक कुछ ड्रॉ करना, चलो मैंने ड्रॉ किया, आपको कुछ दिखेगा नहीं, क्यों? यहाँ पे कुछ है ही नहीं. तो आप प्लेन में अगर कुछ बाहर की तरफ दिखाना चाहते हैं तो फिर क्या ड्रॉ करना है? सर्कल विथ डॉट. और अंदर की तरफ कुछ दिखाना चाहते हो, क्या ड्रॉ करना है? सर्कल विथ क्रॉस. ओके, सो हियर वी फाइंडिंग आउट द डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट. हियर वी फाइंडिंग आउट द डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट बाय द यूजिंग ऑफ राइट हैंड थंब रूल. राइट हैंड थंब रूल. ओके, सो फर्स्ट यू जस्ट अंडरस्टैंड लाइक दिस. सपोज योर ए इज इन दिस डायरेक्शन. वॉट इज दिस ए? एंड सपोज योर बी is along this direction. You understand it properly, okay? अगर A इस तरफ है, B इस तरफ है, और angle between them is what? Theta. और आपको A cross B चाहिए, कौन सी direction? कौन सी direction? So right hand thumb rule का use कर सकते, ठीक है? You understand it properly. Okay, so here A and B is given to you, and you have to find your direction of A cross B. So let's say suppose it is A, okay? And here it is B. Use the right hand thumb rule.
So that's one is A, that's one is B, suppose. Then you have to find out the direction of A cross B. Direction of A cross B. आपको ये फाइन करना, मतलब A cross B की डायरेक्शन फाइन करना. तो पहले ए राइट हैंड ले लो, दैट्स राइट हैंड. नाउ अरेंज द राइट हैंड पैरेलल टू फर्स्ट वेक्टर. फर्स्ट वेक्टर यहाँ पे कौन सा है, ए क्रॉस बी, मतलब ए फर्स्ट वेक्टर है. सो अरेंज द राइट हैंड पैरेलल टू फर्स्ट वेक्टर. अरेंज किया, चलो ऐसे पैरेलल अरेंज करो, चलो ठीक है. नाउ दैट इज अ फिंगर. सो कॉल योर फिंगर्स टूवर्ड्स द सेकेंड वेक्टर. सो आपका वेक्टर्स जो है उसको, मतलब ये फिंगर्स ऐसे कॉल करो. तो एक्चुअल तो ऐसे प्लेन में है, सपोज तो ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे, चलो प्लेन में देखते, तो ए यहाँ पे बी यहाँ पे. तो अरेंज करो फर्स्ट राइट हैंड को फर्स्ट वेक्टर कह लो, उसका फिंगर सेकेंड वेक्टर कॉल करो ऐसे. तो ऐसे कॉल किया, थंब कहाँ पे आ रहा है, अपवर्ड साइड आ रहा है. देखो फर्स्ट वेक्टर में राइट हैंड अरेंज करो एक ही तरफ, ठीक है. और कॉल योर फिंगर्स टूवर्ड सेकेंड वेक्टर. सो ऐसे सेकेंड वेक्टर, तो थंब कहाँ पे आ रहा है, देखो अपवर्ड डायरेक्शन में. तो मीन्स ए क्रॉस बी अपवर्ड डायरेक्शन में. ए क्रॉस बी कहाँ पे, अपवर्ड डायरेक्शन में. अगर इसमें लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिख सकते हो. देखो सो ए फर्स्ट वेक्टर ए है, इसमें ए कहाँ पे, ए जो है वो क्या है, फर्स्ट वेक्टर. बी क्या है इसमें, सेकेंड वेक्टर. तो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कहाँ पे आएगी, आई एम जस्ट टेलिंग ओनली कहाँ पे आएगी, ठीक है. तो फिर अरेंज योर राइट हैंड पैरेलल टू ए. सो अरेंज द राइट हैंड parallel to A. Curl your fingers towards B. So in this type, in this means towards B. Okay. So curl your fingers. Curl your fingers towards B. तो A है, चलो चलो. तो A है, B है, ठीक है. तो एक पहले ऐसे प्लेन में रखना है, ठीक है, ठीक है, प्लेन में रखना है. तो ए और बी ऐसे है. तो पहले यहाँ पे राइट हैंड अरेंज करो. अरेंज किया, इस फिंगर को ऐसे करो. थंब कहाँ पर है, देखो थंब कहाँ पर है, अपवर्ड डायरेक्शन आ रहा है. थंब अपवर्ड डायरेक्शन, अपवर्ड मतलब क्या है, देखो अपवर्ड मतलब प्लेन से बाहर आ रहा है. ए प्लेन है तो प्लेन में से कहाँ पर आ रहा है, बाहर आ रहा है. तो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन है वो कौन, मीन्स थंब जहाँ पे आएगा वो क्या है, ए क्रॉस बी की डायरेक्शन. तो यहाँ पे ए जो है, आप ऐसे कल कर दो फिंगर, तो ये क्या होगा, ये क्या आता है, थंब डायरेक्शन. थंब डायरेक्शन, अब आप ऐसे अरेंज कर दो, थंब डायरेक्शन. तो मतलब ए क्रॉस बी की डायरेक्शन मतलब कि थंब की डायरेक्शन. डायरेक्शन ऑफ ए क्रॉस बी मतलब थंब डायरेक्शन. यहाँ पे मैंने सर्कल विथ डॉट लिखा है. देखो सर्कल विथ डॉट मतलब क्या, बाहर की तरफ है. इस केस में बाहर की तरफ है. तो ऐसे आप बाहर की तरफ आते थे. देन कुछ एडिशनल एग्जांपल लेते हैं फॉर मोर अंडरस्टैंडिंग. चलो एग्जांपल वन, मीन्स यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, फाइंड द डायरेक्शन ऑफ ए क्रॉस बी, मतलब ए क्रॉस बी की डायरेक्शन फाइंड करना. चलो तो एक एग्जांपल लेते हैं तो आपको कुछ समझ आए, ठीक है. तो ए यहाँ पे, चलो ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे, और एंगल कितना है थीटा. ए क्रॉस बी चाहिए, लेकिन ए इसमें ये यहाँ पे है, बी यहाँ पे. तो फिर ए को पैरेलल राइट हैंड रखो, ए को पैरेलल रखा, बी की तरफ एंगल. तो थंब कहाँ पे, देखो नीचे आ रहा है ना, थंब कहाँ पे आ रहा है, नीचे. अगर ए प्लेन है तो यहाँ पे अरेंज करो, ऐसे रखोगे तो इस तरफ घूमेगा. तो ये सोच कल नहीं कर पाएंगे, तो आप इस तरह अरेंज करो, इस तरह. तो इसका तो कहाँ पे आ रहा है, ऐसे जा. तो इसमें अंदर की तरफ है, देखो अंदर की तरफ. तो फिर ए क्रॉस बी की डायरेक्शन क्या लिखनी है इस केस में, ए, दैट इज अ डायरेक्शन ऑफ ए क्रॉस बी. मतलब कि यहाँ पे राइट हैंड थंब रखो, राइट हैंड यहाँ पे रखो इस तरह से. आपकी फिंगर जो है इस एरो की डायरेक्शन में आनी चाहिए, ठीक है. और इस लेफ्ट हैंड नहीं रखना है, राइट हैंड ही रखना है. ओके, अभी राइट हैंड की फिंगर को इस तरफ कर्ल करो. तो कर्ल योर फिंगर्स कर्ल फिंगर्स इन दिस डायरेक्शन, ठीक है. तो फिर थंब इस डायरेक्शन में आएगा, कौन सी डायरेक्शन में,
अंदर की तरफ इनवर्ड साइड, सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ ए क्रॉस। सिमिलरली आप बी क्रॉस ए फाइंड करते हो तो फिर बी की ओर फिंगर रखो और ए की तरफ उसको कर्ल करो तो फिर अंदर आएगी। तो ए क्रॉस बी अपवर्ड आ रहा है तो बी क्रॉस ए कहाँ पे आ रहा है, डाउनवर्ड आ रहा है। देखो यहाँ पे ए क्रॉस बी ऐसा पढ़ो, ए यहाँ पे बी की ओर उसको कर्ल करो तो अपवर्ड आएगा। इसे बी क्रॉस ए करो तो बी यहाँ पे ए की तरफ उसको ऐसे कर्ल करो तो अंदर है। तो ए क्रॉस बी और बी क्रॉस बी की डायरेक्शन सेम नहीं होगी, अपोजिट आती है। ए क्रॉस बी ऊपर है तो ए बी क्रॉस अंदर आएगा, मतलब नीचे की तरफ है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्रॉस प्रोडक्ट में डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे सबसे जरूरी यही है कि कैसे डायरेक्शन फाइंड करें, ठीक है। चलो बी क्रॉस ए की डायरेक्शन फाइंड करके देखते हैं। बी क्रॉस ए सेम एग्जाम्पल में, ओके, यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, तो आपको क्या फाइंड करना है, डायरेक्शन ऑफ बी क्रॉस ए थीटा, डायरेक्शन ऑफ बी क्रॉस ए थीटा। तो फिर क्या करना है, देखो यू जस्ट अरेंज योर फिंगर राइट हैंड टूवर्ड्स द फर्स्ट वेक्टर। यहाँ पे फर्स्ट वेक्टर कौन सा है, बी है, सो अरेंज द राइट हैंड हियर, सो अरेंज द राइट हैंड हियर, कर्ल योर फिंगर्स टूवर्ड सेकंड वेक्टर। यहाँ पे सेकंड कौन सा वेक्टर, ए है, तो कर्ल योर फिंगर्स लाइक दिस, सो हियर कर्ल योर फिंगर्स। तो क्या देखो बी उसको ए से मुड़ो तो कहाँ पे आता है, डाउनवर्ड आता है ना, तो फिर थंब कहाँ पे आएगा, सो थंब डायरेक्शन इज दिस, थंब डायरेक्शन डाउन, डाउनवर्ड मतलब सर्कल विथ क्रॉस, डाउनवर्ड मतलब सर्कल विथ क्रॉस, ओके। सो सी बी क्रॉस ए की डायरेक्शन है वो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन से अपोजिट आते हैं। ए क्रॉस बी ऊपर है तो बी क्रॉस ए कहाँ पे है, नीचे है, इस तरह से देखो। तो आप इस तरह से ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए की डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं, मतलब वो दोनों सेम नहीं होंगे, ठीक है। तो ऑल ऑफ यू गाइस नोट दिस, देन आफ्टर वी आर गो टू दिस नेक्स्ट, ओके, नोट इट, लेट्स सी। सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ अ रिजल्टेंट वेक्टर, डायरेक्शन ऑफ अ रिजल्टेंट वेक्टर, ओके, लेट्स सी नेक्स्ट वन। प्रॉपर्टीज ऑफ अ क्रॉस प्रोडक्ट, एक्जैक्टली सिमिलर टू दिस डॉट प्रोडक्ट, वी जस्ट राइट सम प्रॉपर्टीज ऑफ अ क्रॉस प्रोडक्ट। सो आउट ऑफ दिस वन, फर्स्ट वन इज व्हाट, ए क्रॉस बी मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू ए बी साइन थीटा, मैग्नीट्यूड में, ठीक है, में वेक्टर है तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड लिखना होगा, तो ए बी साइन थीटा, ए क्रॉस बी इज इक्वल टू ए बी साइन थीटा। इफ ए पैरेलल टू बी, ए पैरेलल टू बी है तो फिर थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, जीरो। इफ थीटा जीरो है तो फिर ए क्रॉस बी क्या हो जाएगा, जीरो, मतलब दो पैरेलल वेक्टर के लिए ए क्रॉस बी क्या होगा, जीरो, क्योंकि साइन जीरो कितना होता है, जीरो। इफ ए परपेंडिकुलर टू बी, थीटा जीरो है या फिर थीटा पाई है, दोनों ही केस में थीटा जीरो है या फिर थीटा पाई है, दोनों ही केस में ए क्रॉस बी क्या होगा, जीरो। लेकिन ए और बी परपेंडिकुलर है तो फिर थीटा कितना होगा, पाई बाय टू, फिर आंसर क्या आएगा, देखो मोड ए क्रॉस बी इज इक्वल टू ए इंटू बी इंटू साइन पाई बाई टू वन होता है, तो इसका आंसर क्या आ गया, ए। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, यू मस्ट बी नोटेड। सेकेंड प्रॉपर्टी, सी इफ यू राइट ए डॉट बी इज इक्वल टू बी डॉट ए, बट ए क्रॉस बी डज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए, अभी हमने देखा उसकी डायरेक्शन अलग आते हैं, मतलब वैक्टर चेंज हो जाते हैं, वैक्टर सेम है मतलब उसकी डायरेक्शन भी सेम होनी चाहिए, लेकिन ए क्रॉस बी यहाँ पे बी क्रॉस ए नहीं है, तो फिर क्या है। सो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में डिफरेंट क्या है, उसकी डायरेक्शन, तो फिर डायरेक्शन में इसके लिए माइनस साइन लगा दो। अगर ए क्रॉस बी अपवर्ड है तो बी क्रॉस ए डाउनवर्ड है, उसको माइनस लगा दो, माइनस माइनस होके कहाँ पे आ जाएगा, फिर से प्लस में आ जाएगा। देखो सिंपल समझ ले, ए क्रॉस बी अपवर्ड है, अपवर्ड को आपने पॉजिटिव बोला, तो बी क्रॉस ए कहाँ पे डाउनवर्ड है, उसको माइनस साइन लगा दो, माइनस इसका और माइनस है दोनों का प्लस होगा, वापिस आ, मतलब दो दोनों सेम हो, तो फिर ए क्रॉस बी इज इक्वल टू क्या होता है, माइनस बी क्रॉस ए, ए क्रॉस बी क्या होता है, माइनस बी क्रॉस ए, ठीक है, ए क्रॉस बी इज इक्वल टू व्हाट, माइनस बी क्रॉस ए, उसकी डायरेक्शन सेम है, तो ए क्रॉस बी डज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए, ए क्रॉस बी इज इक्वल टू व्हाट, माइनस बी क्रॉस ए, माइनस यहाँ पे डायरेक्शन दिखा रही है, ओके। सो दैट इज द सेकेंड प्रॉपर्टी। थर्ड प्रॉपर्टी, इफ आपके पास दो सेम प्रॉपर्टीज का, सेम वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो आंसर क्या आएगा, जीरो, ए क्रॉस इज इक्वल टू और जीरो, वाई, क्योंकि उसके बीच का एंगल कितना होगा, इसका रीजन क्या है, थीटा इज इक्वल टू और जीरो, तो साइन जीरो कितना होता है,
जीरो, तो ए क्रॉस ए पी कितना होता है जीरो, तो सेम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट होता है जीरो, सेम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट होता है जीरो, लेकिन सेम वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट होता है ए स्क्वायर, जैसे हमने लास्ट सेशन में सीखा था, ठीक है ओके। नाउ द फोर्थ वन, इफ यू आर यूजिंग दिस वन, इफ यू आर यूजिंग दिस वन देन वी जस्ट राइट दिस वे फॉर क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ ऑर्थोगोनल वेक्टर। सो आई क्रॉस आई क्या होता है जीरो, ओके जे क्रॉस जे क्या होता है जीरो, क्यों जीरो होता है, क्योंकि आई और आई की डायरेक्शन सेम ही है, जे और जे की डायरेक्शन भी सेम ही है, और सिमिलरली के क्रॉस के क्या होता है जीरो। यहाँ पे देखो ए ए क्रॉस ए क्या हुआ जीरो, सो सिमिलर आई क्रॉस आई भी क्या होगा जीरो, क्यों थीटा जीरो, साइन जीरो जीरो होता है ओके। बट व्हाट हैपन इफ आई क्रॉस जे, जे क्रॉस आई लाइक दिस, देन इट इज नॉट जीरो, देन इट इज नॉट जीरो। सो दैट्स अ सेकंड, दैट्स अ सेम कंटिन्यूअस नोट, आई क्रॉस जे ओके, आई क्रॉस जे मीन्स व्हाट, इट इज इक्वल टू के, आई क्रॉस जे मीन्स व्हाट के। अगर आप आई में रखो, चलो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पर देखते हैं, एक्स इसमें वाई इस यहाँ पे ओके, एक्स यहाँ पे है, वाई यहाँ पे है, जेड यहाँ पे है, तो एक्स को अरेंज करो आई क्रॉस के कहाँ पे है, आई क्रॉस जे कहाँ पे है, जेड में है, देखो एक्स है ए वाई है, एक्स वाई है, जेड यहाँ पे है, जेड यहाँ पे आई जे के, आई जे के ओके। सो आई और जे का क्रॉस प्रोडक्ट होता है, तो आंसर क्या आता है के, तो फिर इसमें आई क्रॉस जे तो के होता है, तो फिर जे क्रॉस आई क्या होगा माइनस है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे ए क्रॉस बी क्या होता है, देखो माइनस बी क्रॉस है, तो फिर आई क्रॉस जे का जो भी आंसर था उसमें माइनस साइन लगा दो, तो फिर जे क्रॉस आई होगा। नाउ सेकेंड वन, इफ यू फाइंड जे क्रॉस के, आपका आंसर आ जाएगा आई, जे क्रॉस के का आंसर क्या आता है आई, सिर्फ उसका भी उल्टा करो तो के क्रॉस जे का आंसर क्या आता है माइनस है, सिमिलर वे के क्रॉस आई आंसर क्या आता है जे, तो उसका भी उल्टा करो तो माइन सॉरी उसका भी उल्टा करो तो आंसर क्या आता है आई क्रॉस के इज इक्वल टू व्हाट माइनस जे, तो आप इस तरह से फाइंड कर सकते हो ठीक है। सो प्रॉपर्टीज नंबर फोर, तो क्रॉस डॉट प्रोडक्ट में आपको आई और आई जे और जे और सिमिलर का ही करना है, लेकिन इसमें सिमिलर का आंसर जीरो होता है देखो ओके, और बाकी का आंसर के इसे होता है, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा देखो, इसका मैग्नीट्यूड आता है आई क्रॉस जे, मैग्नीट्यूड में तो वन ही रहेगा, मैग्नीट्यूड में वो क्या रहेगा वन, आप सबका मैग्नीट्यूड फाइंड करता, चलो सबका एक साथ सबका मैग्नीट्यूड आपका मोड आई क्रॉस जे फाइंड करते हो या फिर मोड जे क्रॉस के फाइंड करते हो या फिर मोड के क्रॉस आई फाइंड करते हो, सबका आंसर क्या आता है वन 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 ओके, सबका मोड क्या आता है वन, तो मतलब उसका डायरेक्शन चाहिए तो आप डायरेक्शन ऐसे फाइंड कर सकते हो, लेकिन आई क्रॉस आई जीरो, जे क्रॉस जे जीरो, के क्रॉस के जीरो, इसका मैग्नीट्यूड आई आई क्रॉस जे, जे क्रॉस आई, जे क्रॉस के क्रॉस जे, जे के क्रॉस आई और आई क्रॉस के, उसका सबका मैग्नीट्यूड आता है वन। लेकिन आप इसको इजीली कैसे याद रख सकते हो ओके, इसको इजीली कैसे याद रखें, देखो यहाँ पे एक एक शॉर्टकट दिखाता हूँ, आई जे के ऐसे लिखो, आई जे कैसे लिखना है ठीक है, आपको एक शॉर्टकट दिखाता हूँ, आप इसमें क्लॉकवाइज रोटेट करो, आप इसमें क्लॉकवाइज रोटेट करो, तो आई जे इसमें आई जे होगा तो आंसर के आएगा, जे आई है तो आंसर आई आएगा, के आई है तो आंसर जे आएगा ठीक है, और इसमें एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करो, ओके तो मतलब जे से आई जाते हो तो माइनस के आएगा, आई से के है तो माइनस जे आएगा, के से आई है तो माइनस आए, मतलब क्लॉकवाइज में आंसर प्लस, सो ये जो मैंने ड्रॉ किया है इसमें क्लॉकवाइज का आंसर क्या आएगा माइनस, मतलब जितने भी क्लॉकवाइज आंसर है उसमें माइनस आएगा, और एंटी क्लॉकवाइज का आंसर क्या आएगा प्लस। चलो ये शॉर्टकट, चलो यहाँ देखते हैं, फर्स्ट
फर्स्ट कौन सा है देखो आई क्रॉस जे, तो यहाँ पे आई क्रॉस जे में क्लॉकवाइज घूम रहे हो या फिर एंटी क्लॉकवाइज। आई क्रॉस के में देखो क्लॉकवाइज है, तो क्लॉकवाइज है तो प्लस के, बट जे क्रॉस आई में चलो तो जे क्रॉस आई में क्या कैसे घूम रहे हो, देखो जे क्रॉस आई जे से आई में जाओ तो जे से आई में कैसे घूम, एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉकवाइज का आंसर नेगेटिव, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गए, क्लॉकवाइज में पॉजिटिव और एंटी क्लॉकवाइज में नेगेटिव। ओके चलो उसके कोई भी एक ले लो, चलो ये लेते हैं के क्रॉस आई, के क्रॉस आई तो के से आई में जा, तो के से आई में कैसे घूमते देखो क्लॉकवाइज, तो फिर आंसर प्लस जे आएगा, तो यहाँ पे आंसर प्लस जे। कोई अलग लेते चलो जे क्रॉस के लेते, तो जे से के में कैसे घूमते देखो जे से के क्लॉकवाइज, तो फिर आंसर प्लस आएगा, तो जे से के में आंसर प्लस है। ठीक है, तो ये शॉर्टकट मेथड है प्रॉपर्टीज में, सो यू मस्ट बी रिमेंबर दिस ऑल दिस प्रॉपर्टीज। ओके फर्स्ट प्रॉपर्टीज ए क्रॉस बी इज इक्वल टू ए बी साइन थीटा, मैग्नीट्यूड पैरेलल में ऐसा होता है, परपेंडिकुलर ऐसा होता है, ए क्रॉस बी डज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस है, ए क्रॉस एयर इज इक्वल टू वर्ड जीरो में सिमिलर वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो होता है, तो फिर आई आई जे जे के का आंसर जीरो आएगा, और इस तरह से आप फाइंड कर सकते हो। ऑल ऑफ यू गाइस नॉट दिस, देन आफ्टर वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट, ओके नॉट इट, लेट्स सी नेक्स्ट वन, क्रॉस फाइंड द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ बिटवीन दिस टाइप ऑफ वैक्टर्स। अगर आपके पास कोई वैक्टर है ए इज इक्वल टू एक्स, तो कैसे फाइंड कर, तो इसमें एक स्पेशल मेथड है फाइंड करने के लिए, तो फिर ए क्रॉस बी ऐसे फाइंड कर, देखो ए क्रॉस बी आपको फाइंड करना है तो इसको मोड के प्रोडक्ट में फाइंड करो, ऐसे मोड के प्रोडक्ट में, तो फर्स्ट रो आपको फिक्स लिखनी है आई जे के, फर्स्ट रो में कोई चेंज नहीं करना है, सेकेंड रो में फर्स्ट जो है वो लिखना है, यहाँ पे फर्स्ट कौन सा है ए है, तो सेकेंड में फर्स्ट ये लिखो ए एक्स ए वाई ए जेड, सेकेंड रो कंप्लीट हो के बाद थर्ड रो में क्या लिखना है, थर्ड रो में सेकेंड प्रॉपर्टी लिखो, सेकेंड क्या है बी है, तो बी लिखो, तो बी एक्स बी वाई बी जेड, तो पहले तो आप ऐसे लिखना सीखो, ए क्रॉस बी फाइंड करना है तो उसको ऐसे मोड में फर्स्ट रो फिक्स है आई जे के ही लिखना है, सेकेंड रो भी फिक्स है, फर्स्ट क्वांटिटी क्या है यहाँ पे ए है, तो फिर ए एक्स ए वाई जेड, सेकेंड क्वांटिटी क्या है बी है, तो बी एक्स बी वाई बी जेड, ऐसे लिखना है। ठीक है, पहले ऐसे सिक्वेंस भी चेंज नहीं होनी चाहिए, क्लियर है। चलो इसका आंसर कैसे लिखना है, तो पहले तो आई लिखो, जब आई लिखते हो तो उसमें क्या निकाल देना, आई वाली कॉलम निकाल दो, आई वाली रो निकाल दो, आई वाली कॉलम निकाल दो, आई वाली रो निकाल दो, बाकी कितना बचता है, इतना ही बचता है ना, इतना ही बचता है, तो फिर आई के साथ मोड में क्या आता है देखो, तो बाकी का मोड यहाँ पे लिख दो, क्या आता है आई के साथ मोड ए वाई ए जेड बी वाई बी जेड। ठीक है, उसके बाद जैसे रखने के लिए आप एक माइनस साइन रखो, तो फिर माइनस जे ऐसे, ये रूल है। ठीक है, ये मोड का रूल है, पहले आई लिखो, आई के साथ की कॉलम निकाल दो, रो निकाल दो, तो बाकी का क्या है उसको लिख दो, तो ए वाई बी वाई ए जेड बी जेड, तो ए वाई बी वाई ए जेड बी जेड। ठीक है, उसके बाद जे रखने से पहले माइनस साइन रखो, तो माइनस जे उसकी कॉलम निकाल दो, उसकी रो निकाल दो, तो ए कॉलम है ए रो है, तो बाकी क्या रहा, ए दोनों और ए दोनों रहा, तो यहाँ पर लिख दो, तो बाकी क्या रहता है जे के जे का कॉलम निकाल दो, जे का कॉलम निकाल दो, जे का रो निकाल दो, ए एक्स बी एक्स ए जेड बी जेड, सो ए एक्स बी एक्स ए जेड बी जेड, और प्लस के का क्या आंसर है, तो के की कॉलम निकाल दो, के की रो निकाल दो, ये दोनों ही निकाल दो, तो क्या आंसर है ए एच आर है, तो फिर आंसर क्या होगा ए एक्स बी एक्स ए वाई बी जेड। ठीक है, चलो इसमें क्रॉस प्रोडक्ट करना सीखना है, तो व्हेन यू जस्ट परफॉर्म अ क्रॉस प्रोडक्ट, तो पहले ए को क्रॉस करना है, माइनस करके ए करना है। ठीक है, यहाँ पे एक और दो लाइन करता हूँ तो आपको ज़्यादा पता चलेगा, चलो तो ऐसे करना है, तो इसमें फर्स्ट माइनस सेकेंड वाली, तो एक लाइन है उस पहले करना है, दो लाइन है और बाद में करना है। ठीक है, तो आंसर क्या देखो, आंसर क्या होगा देखो, इज इक्वल टू आई, तो पहले क्रॉस प्रोडक्ट करो, तो क्रॉस प्रोडक्ट कौन सी करने पहले ए वाई बी जेड, सेकेंड करने से पहले माइनस साइन रखो, तो माइनस साइन बी वाई ए से। ठीक है, माइनस जे, तो माइनस जे, तो इसमें भी ऐसा ही करना है, इसमें क्या करना है फर्स्ट ए करना है और सेकेंड में ए करना है। ठीक है, दो लाइन मतलब टू एंड फर्स्ट लाइन मतलब वन, तो पहले क्या आएगा देखो, पहले क्या आएगा ए एक्स बी जेड, ए एक्स बी जेड से इस रखने से पहले माइनस साइन, सो माइनस बी एक्स ए जेड
और प्लस के, तो के में भी क्या करना है देखो, के में भी क्या करना है, पहले ए करना है और बाद में ए करना है, सीक्वेंस नहीं चेंज होनी चाहिए, अदरवाइज आपका आंसर रॉन्ग होगा, ठीक है, सीक्वेंस सेम ही रहनी चाहिए। तो फिर के में क्या आएगा देखो, ए एक्स बी जेड माइनस बी एक्स ए वाई, सॉरी के में क्या आएगा ए वाई बी वाई, यहाँ पे बी वाई होगा ना, तो फिर मिस्टेक हो गई बी वाई। चलो तो आप इस तरह से ए फाइंड कर सकते हो, ठीक है, बी वाई। तो इस तरह से आप कोई भी प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट का वेक्टर फाइंड कर, ये भी स्पेशल मेथड है और आपको यही याद रखना, ठीक है, तो आप इस तरह से क्रॉस प्रोडक्ट की वेक्टर फाइंड करना, ठीक है, और आप ये मेथड अपने आप इसमें लिख लो, बाद में हम इसके एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं, तो पहले आप नोट कर लो, ठीक है, नोट इट, लेट्स सी यूजेस ऑफ अ क्रॉस प्रोडक्ट। सो फर्स्ट यूज टू फाइंड द परपेंडिकुलर वेक्टर टू ए एंड बी, इफ यू फाइंड दिस ए क्रॉस बी, इफ लाइक दिस सी आर इज इक्वल टू ए क्रॉस बी, देन आर इज परपेंडिकुलर टू ए एंड आर इज परपेंडिकुलर टू बी। तो आर ऐसा वेक्टर है, मतलब ए क्रॉस बी फाइंड करते हो तो ऐसा वेक्टर है कि और ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर है, ए और बी दोनों के, कैसे देखो, यहाँ पे सपोज ए है, यहाँ पे सपोज बी है, तो आर कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ऐसे हमने सीखा था। तो फिर अगर आप एक प्लेन लेते हो तो उसमें कोई भी वेक्टर ऐसे ड्रॉ करते हो, ठीक है, तो ये सब परपेंडिकुलर जाएगा, देखो ये यहाँ पे एक वेक्टर है, यहाँ पे दूसरा वेक्टर है, तो ये जो पेन है वो परपेंडिकुलर है, देखो, तो परपेंडिकुलर वेक्टर फाइंड करने पे कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि फाइंड द परपेंडिकुलर वेक्टर, मतलब क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड कर देंगे, परपेंडिकुलर वेक्टर फाइंड करना मतलब क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड कर देंगे, ठीक है, फर्स्ट यूज। सेकेंड यूज क्या है, फाइंड द एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम और द ट्राइंगल, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखो आपके पास सपोज ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे, एंगल कितना है थीटा, तो आप इससे पैरेललोग्राम क्रिएट करो, चलो तो इससे हमने एक पैरेललोग्राम क्रिएट किया ऐसे, तो अगर इसका एरिया फाइंड करना है, ये एरिया, तो इसका आंसर डायरेक्टली आता है एरिया ऑफ पैरेललो ग्राम इज इक्वल टू मोड ए क्रॉस बी। अब जो भी मोड ए क्रॉस बी फाइंड करोगे उसका आंसर क्या आएगा, पैरेललोग्राम, ठीक है, और एरिया ऑफ ट्राइंगल, तो इसमें ट्राइंगल भी बना सकते हैं, देखो यहाँ पे ट्राइंगल क्रिएट करो, तो इसका हाफ हुआ कि नहीं, मतलब कि बी यहाँ पे आ गया यहाँ इस केस में, तो इसका हाफ हुआ, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल फाइंड करना है तो उसका हाफ कर दो, तो वन हाफ ए क्रॉस बी, तो ये दोनों यूज है, तो आप अपनी बुक्स में दोनों यूज लिख लो, बाद में एग्जाम्पल सॉल्व करते, ठीक है, प्रूफ यू कैन नोट दिस, देन आफ्टर वी सॉल्व सम एग्जाम्पल, ओके, नोट इट, लेट्स सी फर्स्ट वन, प्रैक्टिस एग्जाम्पल वन, फाइंड द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ पी एंड क्यू दिस वन, ओके, तो क्रॉस प्रोडक्ट के लिए मैंने तो आपको सीखा ही है कि पी क्रॉस क्यू फाइंड करना है, तो इसको इस तरह से लिखो आई जे के, तो पहले पहले क्या है, पी है, तो पी क्या है, वन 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 वन, क्यू क्या है, वन माइनस वन टू, वन माइनस वन टू, तो जो भी इसका कोएफिशिएंट है यहाँ पे लिख दो, तो पहले आई आता है, तो पहले आई लिखो, आई के साथ क्या आएगा, देखो यू मस्ट बी नॉट हियर, आई के साथ कौन सा वेक्टर आता है, आई की कॉलम निकाल दो, आई की कॉलम निकाल दो, रो निकाल दो, इतना आता है, तो इतना ही लिखो, बाकी जाने दो, तो वन वन माइनस वन टू, जे रखने से पहले माइनस साइन, तो माइनस जे, उसकी कॉलम और उसकी रो निकाल दो, तो ये जे की कॉलम है, ये जे की रो है, तो उसका सिवा जो भी है लिख दो, तो वन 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 टू और प्लस के, तो के की रो निकाल दो, जरूर कॉलम निकाल दो ऐसे, तो क्या बाकी रहता है, वन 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 माइनस वन, सो वन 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 माइनस वन, ऐसा हो गया, इसका सिंप्लीफिकेशन करो, चलो तो आई, इसमें भी मैंने एरो दिखा देता हूं, तो पहले ये करना है, बाद में ये करना है, पहले ये करना है, बाद में ये करना है, पहले ये करना है, बाद में, ठीक है, चलो तो एरो के हिसाब से चलना, तो आई इंटू टू इंटू वन टू, माइनस माइनस वन इंटू माइनस वन, माइनस वन ये कंप्लीट, माइनस जे, वन इंटू टू टू, माइनस वन इंटू वन वन, प्लस के,
वन इंटू माइनस वन माइनस वन माइनस वन इंटू वन वन, ऐसे हो गया। आंसर क्या है देखो, टू माइनस माइनस वन प्लस, तो थ्री आई माइनस जे, टू माइनस वन वन प्लस के, माइनस वन माइनस वन माइनस टू, मतलब कि पी क्रॉस क्यू इज इक्वल टू थ्री आई माइनस जे माइनस टू के। तो ये हो गया पी क्रॉस क्यू, ये क्या हो गया पी क्रॉस क्यू। हियर आल्सो फाइंड द एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम हैविंग द टू साइड्स पी एंड क्यू, मतलब कि हमें ऐसा कुछ एरिया फाइंड करना है जिसमें दो साइड क्या है पी एंड क्यू है। तो ऐसे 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 ड्रॉ कर सकते हैं, सपोज यहाँ पे पी है, चलो यहाँ पे सपोज ऐसे क्यू है, तो फिर इससे पैरेललोग्राम कैसे बनेगा, देखो यार ऐसे इस तरह से बनेगा। तो अगर इसका एरिया चाहिए तो एरिया इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, मोड पी क्रॉस क्यू, है ना। मतलब पी क्रॉस क्यू क्या है देखो, ए थ्री आई माइनस जे प्लस टू के, तो इसका मोड कैसा, मतलब मैग्नीट्यूड कैसा है, तो ये थ्री डायमेंशनल वेक्टर है, तो थ्री डायमेंशनल वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करते, अंडर रूट फर्स्ट कंपोनेंट स्क्वायर प्लस सेकंड कंपोनेंट स्क्वायर प्लस थर्ड कंपोनेंट स्क्वायर। सो लेट्स फाइंड हियर, सो अंडर रूट फर्स्ट कंपोनेंट क्या है, फर्स्ट कंपोनेंट थ्री है, सेकंड कंपोनेंट माइनस वन है, थर्ड कंपोनेंट माइनस टू है, तो फर्स्ट कंपोनेंट स्क्वायर प्लस सेकंड कंपोनेंट स्क्वायर प्लस थर्ड कंपोनेंट स्क्वायर, ठीक है। तो चलो सब लिख दो, तो थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर, सो फोर प्लस वन फाइव मीन्स टेन फोर्टीन, सो आंसर क्या है रूट फोर्टीन। सो पैरेललोग्राम का एरिया आता है रूट फोर्टीन, आप इस तरह से फाइन कर सकते हैं, ओके। और ये अपना आंसर है, ओके। सो थ्री आई माइनस जे माइनस टू के, और इसका आंसर कितना है माइनस फोर्टीन, ओके। ऑल ऑफ यू गाइस नोट दिस फुल एग्जांपल इन योर बुक्स प्रॉपरली, देन आफ्टर वी आर गो टू दिस नेक्स्ट राउंड, एंड यू मस्ट बी रिमेंबर हाउ टू गेट दिस आंसर इन अ क्रॉस प्रोडक्ट, ओके। नॉट इट।